दोस्तों जैसे आप लोग अभी सुन सकते हो मशीन का जो आवाज़ है, तो ये जो आवाज़ मशीन कर रहा है अभी चल रहा है, मशीन तो बिल्कुल सही चल रहा है, लेकिन इसका जो आवाज़ है इस तरह से नहीं करना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए। ऐसा लग रहा है कि अंदर जो है कुछ फंस गया है या तो कुछ टूट गया है। तो ये देखिए, ये प्रॉब्लम ये गियर से ही है। ये गियर को ही हम लोग को खोलना पड़ेगा। गियर में कुछ बेयरिंग या तो कोई गियर का खराबी है यहाँ पे। तो ये देखिए, मैंने फटाफट इसका जो हेड है, इसको चंक जो है इसको खोल दिया है। तो अगर ये सबको जो है खोलने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, तो आप अगर फर्स्ट टाइम इसको खोल रहे हो तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। तो ये देखिए, इसका फुल असेंबल डीअसेंबल का भी एक वीडियो जो है मेरे चैनल में पड़ा हुआ है। अब चाहे तो जो है आप आई बटन में जो है देख सकते हो वहाँ पे। तो वहाँ पे जाकर के आप देख सकते हो पूरा जो चंक है और गियर वगैरह जो भी है, सभी के असेंबल डीअसेंबल वहाँ पे मैंने जो है अपलोड करके रखा है, वीडियो में देख सकते हो। तो अभी हम लोग को जो है सामने गियर को खोलना है। तो ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा स्किप कर दिया है मैंने क्योंकि वीडियो जो है काफ़ी लंबा होने वाला है। तो देखिए, ये गियर को मैंने ओपन कर दिया है और यहाँ पे देखिए ये पिस्टन है। पिस्टन जो है इसका अंदर ये जो होल देख रहे हो गियर के अंदर बीच में, तो ये पिस्टन इस तरह से जो है यहाँ पे लगा हुआ रहता है। तो यही जो है, जब मशीन को हैमर मशीन को हम लोग हैमर मोड में चलाते हैं तो जो पीटने का जो आवाज़ आता है, तो यही पिस्टन जो है ये हैमर का जैसा पीटता है बीट को। तो ये देखिए, ये ऊपर का जो कवर है, जो पिस्टन का जो बॉडी है, पूरी तरह से जो है यहाँ पे बहुत ही जो है ख़राब तरीके से जो है यहाँ पे घिस चुका है और बहुत ही रफ़ हो चुका है ये। तो ये एक्चुअली ये गियर के अंदर जो है अप डाउन होते रहता है। तो ये घिसने का वजह से जो है यहाँ पे बहुत ही ख़राब आवाज़ जो है मशीन कर रहा है। तो ये देखिए, ये हर मशीन में जो है इस तरह का पिस्टन नहीं होता है। कोई कोई मशीन में जो है फिक्स रहता है। ये देखिए, इस तरह का फिक्स पिस्टन रहता है और साइज़ भी जो है अलग रहता है। ये जो पिस्टन अभी दिखा रहा हूँ, ये अलग ड्रिल मशीन का है, हैमर मशीन का है। तो ये यहाँ पे फिट होने वाला नहीं है। तो देखिए, मैं थोड़ा सा इसमें दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये देखिए, इसको पकड़ने के बाद मैं अपने सेलफ़ोन को जो है नहीं पकड़ पाऊँगा, क्योंकि जब ये हैमर का गियर को हम लोग खोलते हैं और किसी ने अगर हैमर ड्रिल का रिपेयर किया हो तो उसको पता होगा, इसको एक बार हाथ लगाने के बाद जो है आप अपने हाथों को जो है कहीं पर भी आप टच नहीं कर सकते हो। बहुत ही बुरी तरह से जो है इसमें जो ग्रीस वगैरह होता है तो हाथों में जो है लग जाता है। तो मेरा हाथ भी देख सकते हो आप लोग। तो ये देखिए, यहाँ पे जो पुराना जो पिस्टन है, इसका बॉडी जो है इसको मैं चेंज करने वाला हूँ। देखिए, साइज़ अलग है। तो हर मशीन का जो है अलग अलग साइज़ होता है। तो ये जो आप यहाँ पे लगा हुआ था, सेम इस तरह का जो नया बॉडी है इसको लगाएंगे यहाँ पे। हालांकि अंदर का जो पिस्टन है बिल्कुल सही है यहाँ पे। तो ये एक्चुअली कोई आयरन का नहीं है, या तो ये प्योर एल्युमिनियम का भी नहीं है, कस्टर टाइप का है ये। तो ये देखिए, ये नया वाला बॉडी है, तो इसको हम लोग लगाएंगे। ये देखिए कितना स्मूथ है, अभी बिल्कुल नया है ये। तो ये जो लॉक है, यहाँ पे लॉक को निकालना पड़ेगा हम लोग को, और लगाते समय जो है इसका अंदर बाहर जो है आपको ग्रीस जो है अच्छी तरह से लगाना है। दोस्तों वीडियो में बने रहिए, हम इसको जो है रिपेयर करके आपको चला करके दिखाएंगे आवाज़ जो है कैसे चेंज हो जाएगा। तो चैनल में नए हो, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने के साथ ऑल बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर दिया हूँ मैंने। तो यहाँ पे देखिए, मशीन को जो है मैंने नया पिस्टन को लगा दिया है। ये हैमर का चाबी है, जहाँ पे हम लोग हैमर या ड्रिल को हम लोग एडजस्ट करते हैं, इसको भी लगा दिया है। अभी ये बेल्ट जो है जहाँ पे हैंडल रहता है, इसको जो है ऊपर का चंक, सामने का चंक लगाने के बाद थोड़ा सा दिक्कत होता है लगाने में। चाहे तो आप उसके बाद भी चंक को फिटिंग करने के बाद भी लगा सकते हो, कोई बात नहीं, लेकिन मैं इसको लगा दे रहा हूँ अभी। तो देखिए, मैंने अभी ये हैंडल को लगा दिया है। अभी चंक को लगाएंगे। इसको लगाने में थोड़ा सा दिक्कत होता है दोस्तों, खोलने में भी थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो वो जो वीडियो मैंने अभी आप लोगों के साथ बताया था, आई बटन में आप जाकर के देख सकते हो, वहाँ पे इसका फुल असेंबल डीअसेंबल का वीडियो आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा दिक्कत होता है यहाँ पे, इसको पहली बार अगर लगा रहे हो आप और पहली बार जब खोलेंगे इसको,
तो ये देखिए, पहले आपको स्प्रिंग को लगाना है, उसके बाद ये जो लॉक है, ये लॉक को लगाना है। उसके बाद यहाँ पे एक बॉल बेयरिंग होगा, बॉल होगा बेयरिंग का, वो बॉल को लगाना है। बॉल ये अपना जो बीट होता है, बीट को लॉक करने का काम यही करता है। तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा ग्रीसिंग करना है लगाते समय, और लगाने के बाद इस तरह से एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद ये वॉशर आएगा, लेकिन ये वॉशर जो है अभी लगने वाला नहीं है, ये आप लोग को दिखाने के लिए मैं लगा रहा हूँ अभी। और उसके बाद ये लॉक आएगा, इसका ऊपर ये लॉक को लगाना है, ये वॉशर लगाने के बाद, ताकि वॉशर जो है अंदर अच्छी तरह से लॉक होकर बैठा रहे। तो ये बहुत ही हार्ड स्प्रिंग का बना होता है ये लॉक। इसको भी इस तरह से जो है स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप इसको निकाल सकते हो, खोल सकते हो। तो यहाँ पे देखिए, मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ही ये लगा रहा हूँ, इस तरह से लगाना नहीं है आपको देखिए स्प्रिंग लगाने के बाद जो लॉक है और जो बॉल है, उसको लगाने के बाद आपको ये जो रबर का बॉडी है, कवर है, इसको लगाना है। उसके बाद ही ये वॉशर और ये लॉक को लगाना है। तो ये लॉक को हम खोलते रहे, अभी ये वॉशर को निकाल दिया। ये बॉल को बहुत ही ध्यान से आपको रखना है, अगर बॉल कहीं गिर जाते हैं आपको जो है मिलना मुश्किल है। तो देखिए, उसके बाद ये वॉशर लगाना है। वॉशर लगाने के बाद इसके ऊपर आपको बॉल को बैठा देना है, और ये कवर प्लास्टिक का लगाना है। उसके बाद जो वॉशर है, वॉशर को लगाना है आपको। उसके बाद लॉक को लगाना है। तो मेरे हाथों का हालत आप लोग देख सकते हो अभी। तो देखिए दोस्तों, मशीन का आवाज़ आप लोग अगर सुन पा रहे हैं, तो हैमर में भी एक बार चेक करेंगे इसको। तो देखिए, आवाज़ जो है अभी बहुत स्मूथ हो चुका है। तो शुरुआत में मैंने चला करके दिखाया था, उस तरह से आवाज़ जो है यहाँ पे बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो इस तरह से जो है ये साउंड करना चाहिए अभी, यानी कि प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुका है दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।